आज हम आप लोगों को वॉशिंग मशीन में होने वाले खराबी के साउंड को बताएंगे कि यह किस वजह से होता है। फ्रंट लोडिंग वॉशिंग मशीन में अगर ऐसा साउंड आ रहा है तो उस मशीन की बेरिंग और ऑयल सील खराब हो गई है, हमें इसे बदलवाना होगा। आप देख सकते हैं, इस कारण से भी हमारी वॉशिंग मशीन में साउंड हो सकता है। टॉप लोड वॉशिंग मशीन में इस कारण से भी वॉशिंग मशीन में साउंड हो सकता है। टॉप लोड वॉशिंग मशीन की मोटर की अगर बेरिंग खराब हो गई होगी तो यह साउंड करेगा, या गियर बॉक्स खराब हो गया होगा तो साउंड करेगा। सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में इस कारण से वॉशिंग मशीन साउंड करेगी। इस मशीन के पल्सेटर के अंदर सिक्का फंसा हुआ था, जिस वजह से यह साउंड कर रहा था। आशा करते हैं यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा।